गुड इवनिंग टू ऑल ऑफ यू द स्टूडेंट्स ऑफ क्लास 9. वेलकम टू ऑल ऑफ यू इन फिजिक्स क्लास. ओके एंड नाउ वी विल डिस्कस अबाउट ए न्यू चैप्टर. वी विल कम इन ए न्यू चैप्टर दैट इज ग्रेविटेशन एंड वी विल स्टार्ट द टॉपिक इज हियर इज गिवन इक्वेशन ऑफ मोशन फॉर फ्रीली फॉलिंग बॉडी. इन द प्रीवियस चैप्टर मोशन वी हैड डिस्कस्ड three types of equation. Okay, first equation, second equation, third equation, and now this it will change. This equation will be changed in the gravitation chapter and we will discuss about this, about the type of change. Okay, and now here is given. First of all, we will discuss about what is free fall, because it is takes place for freely falling bodies. And so what is take, here is the free fall. We will discuss about free fall. Free fall is given that the falling of any object, anybody, okay, from a height towards the earth under the gravitational force of the earth is called free fall. Once again, falling of anybody towards the earth under the gravitational force is called free fall. Okay, this is the definition of free fall. And this equation will be changed for freely falling body. This is takes place for freely falling body. Okay, and now there is first equation of motion that is given. General equation is given v equal to u plus u plus at, v is equal to u plus at, and now it changes to v equal to u plus gt. Okay, here this acceleration due to gravity change into g, that is this is acceleration, this is only acceleration. A is only acceleration, this is changes into small g, that is acceleration due to gravity. Okay, it will change. And now second equation of motion is s equal to ut plus half a t square, where s is the distance, u is the initial velocity, t is the time, and plus half a t square. Okay, a is the acceleration. This will change is here. This equation change into h equal to ut plus half a t square. This s is changes into h. S is the distance and h is the height. That is distance is changing into height, vertically height. Okay. And now this is the third equation of motion. V square equal to V square plus 2as. Changes into V square equal to U square plus 2gh. Here is change. This s is changed into h and a is acceleration is changed into this acceleration due to gravity small g. Okay, and now some cases, this will be help to all of you for solving the numerical problems. And here is the cases is when a body is freely when a body is falling vertically upwards, its velocity is decreases. When a body is falling downwards towards the earth, the its velocity will also decreases. Okay, and so it will come, so decreases. So the acceleration due to gravity g is small g is taken as positive. Okay, we once again I'd like to explain you, when a body is falling vertically upwards, its velocity decreases and decreasing, so the acceleration due to gravity small g is taken as positive. Okay, and now second case is when a body is thrown vertically upwards. This case is in this case when the body is thrown upwards to the towards the sky, also its velocity is decreases, so acceleration due to gravity small g is taken as negative. Okay, and now third one is when a body is dropped freely from a height, its initial velocity u is zero. When a body is falling towards the earth, then initial velocity u will be zero. And now d is case number d is when a body is thrown vertically upwards, its final velocity, that is v, becomes zero. When a body is thrown upwards to the sky, towards the sky, then final velocity will be zero. Okay, and the last case is the time taken by a body to rise to the highest point is equal to the time it takes to fall from the same height. This it means that the time taken when we throw anybody towards the sky, towards the sky, then that this is equal to the time taken when the body is takes to fall from the same height.
Okay, this is the cases for freely falling body, and this will be very important to all of you by solving important problems regarding this formula in the gravitation chapter. Okay, and so once again एक बार मैं फिर आपको बता दूँ, आप सबका वेलकम है, स्वागत है फिजिक्स क्लास में. और ये ग्रेविटेशन चैप्टर का एक टॉपिक है कि फ्रीली फॉलिंग बॉडी में कैसे इक्वेशन मोशन जो चेंज होता है. इक्वेशन मोशन हमने पढ़ा होगा, फर्स्ट इक्वेशन मोशन बी इक्वल टू यू प्लस ए टी, सेकेंड इक्वेशन पढ़े होंगे आप एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, थर्ड पढ़े होंगे बी स्क्वायर इक्वल टू यू प्लस यू बी स्क्वायर इक्वल यू स्क्वायर प्लस टू ए एस. अब वो चेंज होता है ग्रेविटेशन में, कब होता है तो फ्रीली फॉलिंग बॉडी के केस में ऐसा होता है. जब कोई ऑब्जेक्ट ऊपर से नीचे गिराया जाता है वैसे केसेस में इक्वेशन चेंज हो जाता है. ओके, अब देखिए सबसे पहले फ्री फॉल जान लीजिए. किसी ऑब्जेक्ट को जब हम नीचे की ओर गिराते हैं और अंडर द ग्रेविटी ग्रेविटेशनल फोर्स के अंतर्गत वो काम करता है तो ये हमारा कहलाता है फ्री फॉल. ओके, इसे हम फ्री फॉल कहते हैं. अब देखिए हम लोग यहाँ पे फर्स्ट इक्वेशन में v इक्वल टू यू प्लस ए टी है, ये चेंज होता है जब इक्वेशन ऑफ मोशन फ्रीली फॉलिंग बॉडी में लेते हैं. ये हमारा जनरल इक्वेशन है जो पहले हम लोग पढ़े थे मोशन चैप्टर में, वही है हमारा v इक्वल टू यू प्लस ए टी. अब वो चेंज करके v इक्वल टू यू प्लस जी टी में आ जाएगा, जहाँ पे हम देखेंगे ये एक्सेलरेशन ए है वो जी एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी में चेंज हो जाता है. और बस यही परिवर्तन है इसमें, चेंजिंग है. दूसरा है एस इक्वल टू यू टी प्लस हाफ ए टी स्क्वायर, इसमें आप देखेंगे क्या ये जो एस है हमारा डिस्टेंस है वो हमारा एच हाइट में कन्वर्ट कर जाता है. और फिर सब वही हमारा बिल्कुल वही है. आप देखेंगे फिर तीसरा इक्वेशन है वी स्क्वायर इक्वल टू यू स्क्वायर प्लस टू ए एस, ये जो हमारा जनरल इक्वेशन था मोशन चैप्टर में पढ़े होंगे हम लोग. थर्ड इक्वेशन है मोशन, इसमें देखें हम लोग चेंजिंग में आया, ये हमारा ए को चेंज किया गया है जी में और एस है हमारा एच में. ए को कहते हैं एक्सेलरेशन कहते थे हम लोग. अब ये जो ये चैप्टर में आ गया ग्रेविटेशन में अंडर द फ्री फॉल के केस में, जब कोई ऑब्जेक्ट को ऊपर से नीचे गिराया जाता है वैसे केस में ये जी काम करता है, स्मॉल जी. ओके, स्मॉल जी. और ये हाइट, ये जो एस है डिस्टेंस था वो हाइट के रूप में, ऑब्जेक्ट जब हम गिराते हैं तो उसकी हाइट होगी ऊपर से नीचे, किसी हाइट तक गिराते हैं, किस हाइट से गिराते होंगे हम, या नीचे जब फेंकते हैं किसी चीज़ को ऊपर की ओर तो कुछ हाइट तक, कुछ हद तक उसकी हाइट होती है भेजने का, वो जाता है. तो ये हम देखें इसमें इस तरह से. अब ये कुछ केसेस हैं, आप देखेंगे कि न्यूमेरिकल प्रॉब्लम बनाने में आपको मदद मिलेगा. व्हेन ए बॉडी इज़ फॉलिंग वर्टिकली अपार्ट, कोई बॉडी को वर्टिकली जो ऊपर से नीचे गिर रहा है, फॉलिंग मतलब गिराया जा रहा है, इट्स वेलोसिटी डिक्रीज, उसका वेलोसिटी घटते जाता है. सो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी स्मॉल जी इज टेकन एज पॉजिटिव. तो ऐसे केसेस में स्मॉल जी हम पॉजिटिव लेते हैं, स्मॉल जी का वैल्यू जब भी लेंगे तो वो पॉजिटिव वैल्यू लेंगे. ठीक है, अब देखिए दूसरा है व्हेन ए बॉडी इज थ्रोन वर्टिकली अपार्ट, ऊपर की ओर जब फेंकेंगे हम, इसे बोलते हैं ऊर्ध्वाधर बोलते हैं हिंदी में, ऊपर की ओर जब फेंकते हैं किसी ऑब्जेक्ट को, इट्स वेलोसिटी इज डिक्रीजेज, उसकी वेलोसिटी होती है वो घटते जाती है. सो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी जी इज टेकन एज नेगेटिव, तो हम नेगेटिव लेते हैं. ठीक है, अब तीसरा है हमारा व्हेन ए बॉडी इज ड्रॉप्ड फ्रीली, किसी ऑब्जेक्ट बॉडी को जब नीचे गिराते हैं फ्रॉम ए हाइट, किसी हाइट से किसी ऊंचाई से हम गिराते हैं, इट्स इनिशियल वेलोसिटी यू इज जीरो. ऊपर से नीचे याद रखिए जब गिराते हैं किसी चीज़ को तो यू इनिशियल वेलोसिटी हमारा प्रारंभिक वेग है वो जीरो हो जाता है. और ठीक इसका उल्टा आप देखें व्हेन ए बॉडी इज थ्रोन वर्टिकली अपवर्ड्स, तो ऊपर की ओर फेंकते हैं हम लोग, उसमें भी फाइनल वेलोसिटी हमारा जीरो हो जाता है. ये जो फाइनल वेलोसिटी हमारा है बी है, ये देखिए भी बिकम्स जीरो. और ये लास्ट केस हमारा है टाइम टेकन बाय ए बॉडी टू राइज टू द हाइट. अब देख किसी ऑब्जेक्ट को जब ऊपर फेंकते हैं हम लोग, जितनी दूरी तक फेंकते हैं उतना फेंकने में जितना समय लगता है उतना उसको इस धरती तक दोबारा जब लौटता है उधर से ऊपर से नीचे तो उतना ही समय उसमें लगता है. ठीक है, और कह सकते हैं इसको टाइम ऑफ असेंडिंग इज इक्वल टू द टाइम ऑफ डिसेंडिंग, ऊपर जाने का टाइम जो है और नीचे उतरने का टाइम दोनों इक्वल होता है. ये हमारा केसेस था और इस कारण से इसके सहारे आप बहुत सारा इम्पोर्टेंट ये जो न्यूमेरिकल प्रॉब्लम्स है आप सॉल्व करेंगे. फिर से आप सबको बेस्ट ऑफ लक, ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू. आप आने की वाली परीक्षाओं की तैयारी करेंगे और वंस अगेन आप सबको ऑल द बेस्ट टू ऑल ऑफ यू.